लेट्स मेक कॉफ़ी विदाउट कॉफ़ी मेकर। सबसे पहले स्टोव ऑन करो, उस पर पानी रखो, उसके बाद अपनी कॉफ़ी कूटो। मैं तो अपना देसी ग्राइंडर यूज़ करता हूँ। उसके बाद पानी जब उबल जाए इसमें अपनी कॉफ़ी बीन्स को डाल दो, जो भी आपने क्रश करी है। अब इसमें पानी डालने के बाद, कॉफ़ी डालने के बाद थोड़ा सा दूध तैयार करो, दूध में ठंडा रखता हूँ। पानी जब उबल जाए गैस बंद करो। उसके बाद अपनी हॉट कॉफ़ी अपने दूध में डालो और आपकी कॉफ़ी तैयार। बहुत सिंपल प्रोसेस है। कॉफ़ी को 2 मिनट के लिए ब्रू करना है और बढ़िया कॉफ़ी